नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल में। तो ये एक डेल का मॉनिटर है, आया है। ठीक है, और इसका प्रॉब्लम क्या है देख लेते हैं। अभी देखिए सुबह के 7 बज रहे हैं भाई, इतना सुबह सुबह आज हमने खोल दिया है। मतलब खोल देते हैं, पर आज काम सुबह 7 बजे चालू किया क्योंकि ये अर्जेंट है। तो इसमें देखिए प्रॉब्लम क्या आ रहा है देख लेते हैं। ठीक है, तो मतलब ऑन हो रहा है बट बीप साउंड आ रहा है। तो और अब ध्यान से देखेंगे तो इस पे जो बीप साउंड आ रहा है वो 5 टाइम बीप साउंड आ रहा है। अगर काउंट करेंगे तो देखिए 3 4 5। ठीक है, 1 2 3 4 5। 5 टाइम इसका बीप साउंड एरर है। ठीक है, और 5 टाइम बीप साउंड का एरर सोल्यूशन क्या है आज की वीडियो में हम देखेंगे। तो बने रहिए वीडियो में। मैं इसे शट डाउन कर लेता हूँ क्योंकि जब तक पूरा ऑन नहीं होता उसके बाद तब तक हम इसको शट डाउन नहीं करेंगे, अदरवाइज विंडोज़ करप्ट भी होने का चांस हो सकता है इसमें। ठीक है, ऐसे में विंडोज़ करप्ट भी हो जाता है अगर आप डायरेक्ट बंद करेंगे तो कभी भी लैपटॉप को ऑन कर रहे हैं तो पूरा ऑन होने दीजिए, उसके बाद यहाँ से शट डाउन का ऑप्शन आता है तभी शट डाउन करिए, डायरेक्ट बटन से मत करिए। ठीक है, ये एक नॉलेज पर्पस था, मतलब नॉलेज, सिर्फ नॉलेज के लिए था। तो चलिए अब हम इसे खोलेंगे। तो पहले शट डाउन होने दो, उसके बाद ही इसका बैटरी निकालना है। और कोई भी लैपटॉप खोलने के पहले सबसे पहला काम होता है उसका बैटरी डिस्कनेक्ट करना। अगर बैटरी इनबिल्ड है तो उसे खोलिए लैपटॉप को। ठीक है, फिर उसको डिस्कनेक्ट करिए, क्योंकि अगर और जब भी आप लैपटॉप ऐसी कंडीशन जिसका बैटरी इनबिल्ड है तो उसमें मोस्टली उसके रैम हार्ड डिस्क सब अंदर ही रहते हैं। मतलब अभी तो इसमें जैसे बाहर से है, ठीक है, बैटरी बाहर से निकाल सकते हैं, लेकिन जिसका अंदर से निकालने का रहता है उसकी लैपटॉप की रैम बैटरी भी सब अंदर ही रहती है मोस्टली। जब तक पूरा खोलेंगे नहीं तब तक होगा नहीं। तो ये इसका बीप साउंड है, तो इसे बंद होने दीजिए, उसके बाद ही इसका सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, अब ये बंद हो गया। तो इसे मैं इस तरीके से ले रहा हूँ। देखिए इसका बैटरी बाहर है तो उसके मोस्टली रैम हार्ड डिस्क भी यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। ठीक है, ठीक है, तो इसे हमें खोलना होगा। अगर यहाँ पे रैम मिल गया इसका तो अच्छी बात, सॉरी सीमोस मिल गया तो अच्छी बात है, अदरवाइज पूरा खोलना पड़ा तो फील्डिंग लग जाएगी भाई। मतलब फील्डिंग नहीं लगेगी, ईजी रहता है, लेकिन ठीक है, मतलब एक छोटी सी चीज़ के लिए पूरा लैपटॉप खोलना पड़ेगा भाई, ऐसा है। पहले देख लेते हैं, इस मॉडल में मोस्टली रहता ही है। देखते हैं हमारी किस्मत। ठीक है, तो मुझे लगता है हमें खोलना ही पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे हमें जो चाहिए वो यहाँ पे नहीं है। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए, मैं इन सभी को खोल लेता हूँ, उसके बाद आगे देखते हैं। तो ये रहा। ठीक है, अभी हमने इसे लैपटॉप को पूरा खोल दिया और इसमें हमारा जो 5 टाइम बीप का साउंड का एरर सॉल्यूशन है वो हमारा ये है। ठीक है, इसे सीमोस बोलते हैं, सीमोस सेल बोलते हैं। इसकी वजह से डेट टाइम हमारा सेट होता है, मतलब जो भी रहता है सब डेट टाइमिंग वगैरह हमारा इसी से सेट होता है, पूरा इसी से शो करता है। अगर ये ख़राब हो जाएगा डेल के लैपटॉप या डेल के ऑल इन वन में तो आपका ये सॉल्यूशन, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा। ठीक है, अभी ये ख़राब है कैसे पता चलेगा, तो इसका 2 रीज़न रहता है। पहला तो मान लीजिए जैसे ये आपका जीभ है, टंग है, ठीक है, आप इसे, इसका ये ग्राउंड रहता है, ये नीचे वाला सीधा माइनस, ये ऊपर प्लस। जब भी आप इसे इस तरीके से अपने जीभ पे इस तरीके से टच किए तो हल्का सा थरथरा सा करंट आएगा, एकदम हल्का सा। ठीक है, इस तरीके से टच करेंगे तो
हल्का सा करंट आएगा, इसका मतलब है आपका ये सीमोस चालू है। अगर करंट हल्का सा भी नहीं आ रहा है, ठीक है, एकदम हल्का लाइटली आता है, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, अगर वो नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपका सीमोस सेल खराब है। दूसरा ऑप्शन जो है वो है हमारा मल्टीमीटर। मल्टीमीटर को DC 20 पे रखना होगा, ठीक है, क्योंकि इससे जो सेल होता है वो DC सेल होता है। उसके बाद सॉरी, ग्राउंड को ग्राउंड पे और प्लस को प्लस पे रख के इस तरीके से आप चेक करिए, तो इस पर 3 वोल्ट आना चाहिए, तो आ रहा है कितना, 0.85, मतलब 1 वोल्ट भी नहीं है। तो ये जो सेल होता है वो होता है 3 वोल्ट का, तो यहाँ पे लिखा होगा अगर, ठीक है, यहाँ पे नहीं है, तो ये 3 वोल्ट का सेल होता है। तो इस पर 3 वोल्ट या 3.3 वोल्ट आना चाहिए। अगर 3 वोल्ट से कम आ रहा है तो मोस्टली आप सेल चेंज ही कर दीजिए, समझ लीजिए वो जाने की कंडीशन में कगार पे आ चुका है, ठीक है। तो ये मैंने एक नया सेल ही है मेरा, तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए 3 वोल्ट लिखा है, ठीक है, ये देखिए 3 वोल्ट यहाँ पे लिखा है, तो इस पर 3 वोल्ट या 3.3 वोल्ट आएगा। तो वो मैं चेक करवा देता हूँ आपको, ठीक है, ये देखिए 3.54, तो इतना आएगा, चलेगा, ये हमारा चालू है, ठीक है। तो अगर आप जब इसे हल्का सा जीप पे यहाँ पे इस तरीके से टच करेंगे, अपनी जीप पे इस तरीके से हल्के से, तब ये हल्का सा करंट आएगा, ठीक है, एकदम हल्का, मतलब बहुत मामूली सा। तो अब हम इसे यहाँ पे इस तरीके से लगाते थे, और इसे लगाने का भी एक नियम होगा, वो ध्यान रखिएगा, लगाते समय इसे ध्यान रखिएगा, इसका जो नीचे वाला सिरा रहता है वो ग्राउंड होता है, और ये जो ऊपर वाला पॉइंट रहता है ये हमेशा प्लस रहता है, ठीक है। कभी कन्फ्यूज़न मत होइएगा, और फिर भी अगर कभी कन्फ्यूज़न होगा तो कि इसमें से प्लस कौन सा माइनस कौन सा है, तो मल्टीमीटर को सीधे बजर मोड पे रख के एक बार चेक कर लीजिए ग्राउंड शो कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, ये ग्राउंड है, इसका मालूम पड़ गया, और ये इसका प्लस, ठीक है। तो ये इस तरीके से होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इस सीमोस सेल को यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। तो ये हमारा ऊपर का पॉइंट जो है वो प्लस हो गया, नीचे का पॉइंट है वो माइनस हो गया हमारा, ठीक है। तो अब हम इसे लैपटॉप को पूरा फिर से पैक करेंगे और एक बार आपको चेक करवा देंगे, ठीक है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं इसे, ठीक है। मैंने लगाया अभी, अब एक बार ऑन कर लेते हैं, ठीक है। देखिए लैपटॉप ऑन हुआ, ठीक है, लैपटॉप ऑन हुआ, और अब एक भी बार बीप साउंड नहीं किया। इसका मतलब है हमने जो सीमोस डाला था वो सही हो गया इसमें, ठीक है। ये हमने सीमोस सेल इसका जो निकाला था ये खराब, हमने चेंज कर दिया, तो हमारा जो बीप साउंड था वो खत्म हो गया परमानेंटली, ठीक है। एक बार अगर आप डेट टाइम भी सेट कर देंगे तो अच्छा है, ठीक है। बहुत बार आपको मतलब और भी ऑप्शन आता है, क्लिक 1, क्लिक 2, F1 F2 दबाने के लिए बोलता है, तो ये सब सीमोस की वजह से ही प्रॉब्लम आते हैं। डेट टाइम वगैरह अगर आप सेट नहीं हो रहा है तभी भी आप, वो सब सीमोस का ही प्रॉब्लम आता है, ठीक है। तो वो आपको एक बार सेट करना होगा। तो देख सकते हैं ये लैपटॉप हमारा ऑन हो चुका है और एक भी बार अब बीप साउंड हमारा नहीं आया, तो मिशन हमारा सक्सेस। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।